जिसको भी काम कारपेंटर का काम करवाना है तो मेरे दिए हुए कॉन्टैक्ट नंबर से रब्ता करें और कारपेंटर का काम करवाएं। तसल्ली बख्श रिपेयरिंग का भी हो, किचन अलमारी का भी हो, जो भी हो आपको तसल्ली बख्श से किया जाएगा। किचन हो, अलमारी हो, बेड हो, बेडरूम सेट हो, दरवाजे हो,